हे गाइस, मेरा भी नवीन आप देखें नवीन टेक्निकल जोन। तो गाइस आज हम बात करेंगे पोको C55 के बारे में। एंड गाइस आज का हमारा टॉपिक है हाउ टू ऑफ कीबोर्ड साउंड। तो गाइस अगर आप अपने फ़ोन में कीबोर्ड के साउंड को बंद करना चाहते, ऑफ करना चाहते तो आप कैसे करेंगे। तो गाइस वीडियो को लास्ट तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आप सेटिंग्स में जाइएगा एंड नीचे में आप एडिशनल सेटिंग्स में जाइएगा। तो यहाँ पे आप लैंग्वेज एंड इनपुट पे क्लिक कर दीजिएगा एंड यहाँ पे आप मैनेज कीबोर्ड्स पे क्लिक कर दीजिएगा एंड जीबोर्ड पे यहाँ पे आप क्लिक कर दीजिएगा। तो यहाँ पे आपको सेकंड वाला ऑप्शन शो करता है प्रेफरेंसेस वाला, तो आप क्लिक कर दीजिएगा। तो यहाँ पे आपको नीचे में साउंड ऑन की प्रेस वाला ऑप्शन दिया जाता है। तो गाइस अगर आपके फ़ोन में यह ऑप्शन ऑन होगा तो इस टाइप से आप इसे बंद कर दीजिएगा, ऑफ कर दीजिएगा। तो आपके फ़ोन में कीबोर्ड का साउंड बंद हो जाएगा। तो इस टाइप से आप कीबोर्ड के साउंड को बंद कर सकते। तो गाइस यह था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।